मूवीज में आखिर साउंड इफेक्ट्स को कैसे बनाते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले आपने ये कभी नहीं सोचा होगा कि फिल्मों में जो घोड़े की दौड़ने की आवाज होती है वो असल में उसकी असली आवाज होती ही नहीं, वो तो बस नारियल को पटकने की आवाज होती है। नेक्स्ट, माइनक्राफ्ट खेलते समय आपने ये चलने वाली आवाज तो जरूर सुनी होगी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये चलने वाली आवाज टूथब्रश को घिसकर बनाई जाती है। फाइनली डायनासोर की दिल दहला देने वाली आवाज को बनाने के लिए हाउलर मंकी की आवाज